हमारे YouTube चैनल हेल्थ की दुनिया में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं आपकी खांसी के इलाज के लिए एक बेहतरीन नुस्खा, सालों से आजमाया हुआ, मेरे खुद द्वारा बहुत बार यह आजमा कर देखा गया है और वह बहुत ही इफेक्टिव है। आप भी इसको जरूर ट्राई कीजिए। इसके लिए आपको ज्यादा चीजों की भी जरूरत नहीं है, ना ही ज्यादा एफर्ट करने की जरूरत है। इसके लिए आपको केवल 3 चीजें चाहिए होगी, जो अभी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। इसके साथ ही हम यह भी बताएंगे इसका सेवन आपको कैसे करना है, जिससे कि आपकी खांसी बहुत ही जल्दी ठीक हो सके। इससे पहले फ्रेंड्स, आप हमारे इस चैनल की वीडियोस पहली बार देख रहे हैं तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर जाकर उस पर क्लिक करें और हमारे इस यूट्यूब चैनल हेल्थ की दुनिया को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको हमारे इस चैनल की आने वाली सारी वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। आइए जानते हैं हमें किन 3 चीजों की जरूरत है, जिससे कि आपकी खांसी एक बार में ही 80% तक ठीक हो सकती है। दोस्तों, इसके लिए आपको सिर्फ 1 गिलास पानी, 2 साबुत काली मिर्च और 1 चुटकी दालचीनी का पाउडर चाहिए। सिर्फ ये 3 चीजों से ही आपकी खांसी में आपको आराम मिल सकता है। बहुत जल्दी यह असर करेगी, आप हैरान हो जाएंगे यह इतनी जल्दी इफेक्ट कर। तो आइए आपको बताते हैं इसको बनाने का तरीका क्या है। इसके लिए आप 1 गिलास पानी में 2 साबुत काली मिर्च को हल्का सा कूट कर डाल दीजिए। इसके साथ ही 1 चुटकी दालचीनी का पाउडर भी आप उसमें डाल दीजिए। इन तीनों चीजों को आप एक बार अच्छी तरह से बॉईल कर लें, ताकि इन चीजों का अच्छी तरह से असर निकल जाए। अब हम आपको बताते हैं इसको पीने का तरीका क्या है। इसके लिए आप एक स्ट्रेनर की मदद से आप काली मिर्च को छान लीजिए। इसके बाद जो पानी रह जाएगा उसको आपको सिप सिप करके तेज गरम ही आपको पानी पीना है, जिससे कि आपकी खांसी में आपको बहुत जल्दी इफेक्ट मिलेगा। आपको इसको ठंडा करके पियेंगे तो ज्यादा असर नहीं करेगी, क्योंकि इसमें काली मिर्च है, तो यह आपके गले में अगर आपको खांसी है तो थोड़ी सी लगेगी भी। इसलिए आप चाहे थोड़ी देर लगा कर ही सही, लेकिन इसको सिप सिप करके तेज गरम ही पियेंगे, तभी इसका असर अच्छे से होगा, तभी यह आपके काम आएगी। आप इसको जरूर ट्राई कीजिए, यह बहुत ही इफेक्टिव है। धन्यवाद।